हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों, ये महिंद्रा अल्फा DX BS4 गाड़ी है और इस गाड़ी में एक समस्या आई हुई है। जैसे भी हम स्टार्ट करते हैं इसके हेड से कोई आवाज़ आ रही है। जैसे हम आपको दिखा देते, स्टार्ट करिए एक बार। देखो, ये कट की थोड़ी रेस दिए, देखो ये कितनी कट की आवाज़ आई हुई है। बंद कर दे। जैसे भी हमें थोड़ी सी भी रेस देते हैं ये पूरी बहुत ज़्यादा कट की आवाज़ देने लग जाती है। तो हम कल इस गाड़ी को खोलेंगे कि इस गाड़ी में क्या कमी है, वो कमी भी बताएंगे आपको और उसको ठीक करके भी दिखाएंगे। और इस वीडियो बनाने का उद्देश्य यही है कि आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, अपने सुझाव दीजिए कि इस गाड़ी में क्या कमी है। और इस गाड़ी को ठीक करने की जो वीडियो होगी वो आपको इससे अगली ही नेक्स्ट वीडियो मिलेगी और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक डाल दिया जाएगा। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना कि इस गाड़ी में ये आवाज़ किस चीज़ की है। तो देखते हैं आप कितने सही जवाब दे पाते हैं। आप हमारे चैनल से रेगुलर जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और उसकी नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखना भाई।